एक नंबर भाई, कितना बड़ा स्विंगम हो गया। सो ध्यान से सुनिएगा, घड़ी की आवाज़ नहीं। सो मैं जस्ट, आप ये जो वीडियो देखने वाले हो, मैंने इसमें एक एक्सपेरिमेंट किया है एक अपने बाइक पे, कि बाइक का स्विंगम बढ़ा करके देखा कि कैसा काम करता है। सो बस यही है एक्सपेरिमेंट, हमने भी आजकल स्टार्ट कर दिया है। सो इस आप ब्लॉग में देखने वाले हो तो ज़्यादा दिल पे मत लेना, दिमाग की मत लेना, टेंशन मत लेना और कुछ भड़क मत जाना मेरे पे मैंने ये क्या कर दिया। बस ये मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया कि देखे कैसा दिखता है, कैसा होता है, कैसे हो जाता है। सो देखिए। तो मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गाइस। पेट्रोल किस काम नहीं करता है, लास्ट टाइम बोला था बनाने के लिए, मैकेनिक बनाया नहीं है। वाह, मैंने इसमें लास्ट टाइम 500 रुपये का पेट्रोल फुल टैंक किया था और वो अभी तक चल रहा है, काफ़ी लंबा खींच रहा है। तो चलो भाई, एक काम यहाँ पे स्टार्ट हो गया। मैंने एक और पल्सर 180 का कैंची ले लिया यहाँ पे। मेन चीज़, आज फ्राइडे है कि सैटरडे, मतलब मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। मुझे लग रहा है कि आज फ्राइडे है। अरे किधर है शर्मा जी? कोई नहीं है? इसको काटने का है। हाँ इसको? हाँ, गाड़ी यहाँ पे वाह एक झटके से चालू हो गई। बापा, इतना हाइट तो खतरनाक हाइट मिलेगा यार। अरे स्टैंड लगा पकड़, हट ससुरा, स्टैंड को इसमें रखने का था, क्या करता है वे? हाँ अरे बाप रे, मतलब इतना लूज हो गया था, हाथ से खुल गया इसके। ये देखो, इसने जैसे हाथ से खोला खुल गया। तो भाई गाड़ी को देखो कितने हाइट पे ले लिया है। अब जो ये स्विंगम, एक स्विंगम वहाँ पे रखा है, उसको लाने से पहले मैं ये पूरा खोल के निकाल लेता हूँ। ओके, तो ऐसा कुछ रहेगा। अपन इसका पार्ट कट लेना जिसमें वेल्डिंग मारेंगे। सो ये प्लान है, इसको रखता हूँ साइड में। ला भाई ला, खोल खोल। तो छोटू ने जिस तरह मतलब जो कैंची पकड़ा है वो कैंची वैसे नहीं रहेगा। जैसे हम लोग यहाँ से ये आधा कट करेंगे, इसके बीच का पार्ट यहाँ पे वेल्डिंग करेंगे और यहाँ से ये कट करेंगे और ये पार्ट पीछे लेंगे, क्योंकि इसका ये पार्ट ख़राब है। तो कुछ गाड़ी जो इतनी लंबी लगने वाली है। चल छोटू आगे फटाफट काम करते, उसको साइड में रख दे। अभी ये काटना है। ग्राइंडर लेके आए भाई। असली इंजीनियर का यहाँ पे वेट था। हमारे असली इंजीनियर साहब आ गए, जो भाई अपना दिमाग लगाते तो सारा काम हो जाता है। तो मैंने भाई को यहाँ पे सारा प्लान बता दिया है कि अपने को जो कैंची है वो बड़ा करना है। तो भाई अब यहाँ पे काम पे लग गए। इसको भी यहाँ से काट के निकाल दो। चले, अपने खाली आधा पाइप चाहिए इसमें जॉइंट मारने के लिए। चलो ब्रदर, एक कट गया। यहाँ पे दो पार्ट, मतलब दो डिस्टेंस बोलेंगे, इसको डिस्टेंस बोलेंगे। दो डिस्टेंस बन गए, जो यहाँ पे लगेगा। बहुत गर्म है भाई। अब ये यहाँ से कटने वाला है, ये यहाँ से कटे। हाँ निकाल दो बाहर पूरा, हाँ पूरा बाहर निकाल दो एकदम। एक मिनट, मतलब इसको थोड़ा सा आगे, मतलब ज़्यादा थोड़ा सा आगे। ओके वैसा। अब ये जो कटने वाला है, ये जो तो हो गया। तो ये इंजीनियर साहब का इतना हाथ बैठा हुआ है ना भाई। ये देखिए प्रॉपर फिनिशिंग के साथ एकदम काट दिया। और हाँ, और ये यहाँ पे वेल्डिंग होगा और देन जो भी आपने काटा है वो इसके आगे वेल्डिंग होगा। तो छोटू ने बहुत पहले मेरे गाड़ी का प्लग निकाल दिया और भाई साहब यहाँ पे वेल्डिंग मार रहे हैं। ओहो, मैं इसको ज़्यादा नहीं देखूँगा वरना शाम को काम नहीं कर पाऊँगा। अभी जस्ट नॉर्मली मारना। सेंटर वेंटर देख लो कैसा क्या है। जो एक्स्ट्रा बच गया उसको काट के निकाल रहे वहाँ से। ओहो, अब ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा। नहीं उल्टा लग गया। हाँ ऐसे रहेगा। हाँ तो काफ़ी बड़ा हो गया भाई, काफ़ी बड़ा हो गया। एक नंबर भाई, कितना बड़ा स्विंगम हो गया। वाह, ओह, मैं ये वेल्डिंग देखूंगा नहीं, क्योंकि एक रात इतनी दर्द हुआ था आंखों में मेरे। अभी जस्ट टाका मार रहे कि बाद में प्रॉपर उसको सेटल करेंगे व्हील लगाने के बाद। हाँ लेके आए ना चेन, तो बड़ा चेन है, टेंशन मत लो। ये भी अभी
व्हील पकड़ो। ओके, एक मिनट, ये वाला लगा लो उसमें, ये वाला। डिस्टेंस तो उतना ही रहेगा ना, टेंशन नहीं, टाइट हो जाएगा ना। तो कितना पीछे आ रहा है। सो गाइस देखो भाई, बाइक कितनी बड़ी हो गई है, मतलब यहाँ से आएंगे तो ये व्हील इतना पीछे आ रहा है, मतलब काफ़ी ज़्यादा व्हील पीछे आ रहा है। और ये प्रॉपरली यहाँ पे इंस्टॉल तो हो गया है। सो अब जो प्लान है हो गया, तो मैं क्या बोल रहा हूँ, आप फिर पक्का वेल्डिंग मार दो। हाँ, सब सेटल एकदम, क्योंकि ये एकदम परफेक्ट है, ये एकदम सेंटर में, यहाँ पे जो गैप है सही है, यहाँ पे हम वो लगा देंगे, फिर डिस्टेंस लग जाएगा और ये हो जाएगा। अब तुम इसको पक्का वेल्डिंग मार दो। तो ये देखो, यहाँ से ऐसे बड़ा किया गया है ये। तो हमारे इंजीनियर से एक ही सवाल मैं पूछता हूँ कि भाई ये जो आप वेल्डिंग मार रहे हो, ये वेल्डिंग मजबूत रहेगा? तो भाई बोल रहे भाई विश्वास होना चाहिए बस, और कुछ नहीं। तो देखिए कितना यहाँ पे एक्सटेंड हो गया है, ये देखिए काफ़ी बड़ा हो गया यहाँ पे, और एकदम मस्त मजबूत वेल्डिंग। अब ये एकदम फिक्स हो गया है क्या? अब ये यहाँ पे धक्का तो पूरी गाड़ी हिल रही है। मैं आपको कह दूँ भाई, ये मैंने एक्सपेरिमेंट किया है कि जस्ट बाइक कैसा दिखेगा, और आप लोग भी देखना कि बाइक कैसा दिखेगा। इसमें डबल सस्पेंशन है, तो इसको चेची, मतलब इसका कैची बड़ा किया। अब ये कैसे डबल सस्पेंशन ठीक से काम करेगा कि नहीं, बहुत लोगों ने ऐसे कांड किए, लेकिन उन्होंने मोनो सस्पेंशन में किया है, डबल सस्पेंशन में नहीं। तो देखते हैं गाड़ी सीधा चलेगी कि गाड़ी ऐसे ऐसे चलेगी, या ठीक से चलेगी कि नहीं, या अच्छे से चलेगी। तो वो जस्ट एक्सपेरिमेंट करके देखा मैं कि कर लेते, कि ऐसा ना हो कि भाई कल को सोचेंगे यार यार काश मैंने एक्सपेरिमेंट किया होता, कुछ पता चल गया रहता। तो वैसे ही है, तो जैसे ये हो जाएगा, अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ इनके, तो वापस एक सेकेंड हैंड कैची लेके आएंगे इसी तरह, उसमें वापस इंस्टॉल कर देंगे, कोई टेंशन नहीं, कोई वांदा नहीं, हो जाएगा काम। तो भाई यहाँ पे ये वेल्डिंग प्रॉपर मार दिया, इस पर थोड़ा ये नहीं मारने वाले क्या? ग्राइंडर मारता हूँ, तुम पहले चक्का फिटिंग करो। अच्छा, चक्का फिटिंग करने के बाद ग्राइंडर मार दोगे? तो चलो अब ये इतना बड़ा हो गया, अब मैं चक्का फिटिंग कर देता हूँ, देन उसके बाद ग्राइंडर मारेंगे। तो भाई अभी ग्राइंडर मार दे रहे हैं इसको, कि ज़्यादा ऊपर खबर ना हो, कल को अगर लांबी से काम करना चाहो तो लांबी भर के इसको अच्छा स्मूथ भी कर सकता है। ग्राइंडर मार दे कि काट रहे हो? ऐसे मदद मिलेगी तो फट से काम हो जाएगा, इसे मारना पड़ेगा। हाँ, तो हथौड़ी से लो भाई, काम यहाँ पे हो गया, व्हील प्रॉपर इंस्टॉल हो गया। हाँ, तो यहाँ पे व्हील तो प्रॉपर इंस्टॉल हो गया, लेकिन ये जो सीधा लाइन है थोड़ा सा मुझे लगता है ये साइड में, तो वो चेन लगने के बाद ठीक हो जाएगा। तो भाई साहब अभी जस्ट इसका डिस्टेंस बना रहे थे, इसका भी डिस्टेंस बनाएंगे तो ये यहाँ पे लगेगा। कैसे हो भाई साहब? बढ़िया है, बढ़िया है यहाँ पे। चलो हाँ, थोड़ा उसको दूरी रखना, छोटवा तो ही एकदम, मतलब कम टाइम में मुँह आ गया उसको टायर में सटने मत देना। उनको बड़ा करने के लिए, मतलब स्विंगम को बड़ा तो कर देंगे, लेकिन उसके बाद आपको 3 चीज़ बड़ा करना पड़ेगा। जैसे कि देखिए ये ब्रेक रोड बोलते हैं, तो ये ब्रेक रोड भी बड़ा कर रहे हैं हम लोग, और वैसे भी जो ब्रेक के पैड को लगता है, जो भी यहाँ से देखो बड़ा किया, वो भी बड़ा हो गया है। और कैची भी यहाँ, मतलब चेन भी बड़ा करना। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक दूसरा चेन ले गया सेम पल्सर का, इजीली मिल गया मेरे दोस्त के पास से, मैंने ये यहाँ से ज्वाइन कर दिया, ये भी बड़ा हो गया। तो ये 3-4 चीज़ बैक टू बैक बड़ा करना पड़ता है, और यहाँ पे जाके आपका पूरा गाड़ी का लुक जो है पीछे से बहुत ही बड़ा ड्रैग रेस जैसा हो जाता है। ये देखिए, मुझे इसकी नापनी पड़ेगी कितना बड़ा हुआ है ये। एक चीज़ के लिए इसे लेके जाना पड़ेगा गैरेज में, वो इसका चेन। मतलब मेरे हाथ देखो, हाथ इतना काला हो गया है, इतना काला हाथ हो गया, मतलब इतनी बार चेन खोला टाइट किया, लेकिन मुझसे वो एग्जैक्ट साइज नहीं मिल रहा है। तो ये होने के बाद समझा था गैरेज पे ले जाता हूँ, चेन को परफेक्ट फिट करा लेता हूँ। काट दिए? अरे नहीं काटे यार, काटो ना भाई, नीचे से काट दो ना। हाँ, लाल बत्ती ब्लिंक हो रहा है, देखो ऐसा ब्लिंक हो रहा है। ओके गाइस, तो भाई यहाँ पे सस्पेंशन देखो बड़ा हो गया, खाली चेन है वो थोड़ा बड़ा हो गया, वो मैं गैरेज पे जाके छोटा करा लूँगा। चलो भाई इसको उतारते हैं, कैसे उतारोगे, कुछ आइडिया है? अभी तो इसको वेल्डिंग मारा था। चलो माय गॉड, लगता है ये बुलसर की सबसे बड़ी गाड़ी होने वाली है। देखो स्टार्ट होता है। अरे हम पहले चेक कर लेते ना भाई। ओहो, तो गाड़ी जो है काफ़ी बड़ी हो गई है, और सस्पेंशन काम कर रहा है ठीक से।
इसकी चेन इतनी बड़ी है कि देखो कैसे इजीली उतर गया, तो मैं इसको इजीली चढ़ा भी सकता हूँ, इतना तो है। ओह नहीं, हाँ तो ये लो। तो ये चेन का लेके गया था, दो नए नए छोटे बच्चे तो कुछ समझा ही नहीं उन लोग को। सॉरी, पेट्रोल बंद है। गाड़ी बड़ी तो हो गई, चेन भी बहुत बड़ा हो गया। मेरे को समझ नहीं आ रहा, मैंने 4-5 बार छोटा किया, छोटा ही नहीं हो रहा है। तो आप देखो ना कितना छोटा करना है, और गाड़ी फुल पीछे है, तो आप भी थोड़ा सेटिंग भी कर दो चेन छोटा करके। तो भाई साहब आखिर में मैकेनिक के पास लेके आना ही पड़ा, क्योंकि वो चेन का फंडा मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है कि मैं कभी छोटा कर रहा हूँ तो बहुत छोटा हो जा रहा है, बड़ा कर रहा हूँ तो बहुत बड़ा हो जा रहा है, जजमेंट नहीं आ रहा है। लेकिन भाई साहब ने एक मुझे सजेशन दिया है कि ये इतना बड़ा लंबा हो गया कि यहाँ पे अलग से एडजस्टमेंट बनाना पड़ेगा इसको यहाँ पे पकड़ के रखेगा, अलग यहाँ से टाइट रखेगा, क्योंकि ऊपर से नहीं नीचे से ये ज़्यादा झूल रहा है। अब देखते कि ये अपना कितना छोटा करते अपने हिसाब से। यहाँ पे काम पट से हो गया क्या भाई, क्या काम किया यार, मतलब चट मंगनी पट व्या हो गया यहाँ पे एकदम। और ये अभी थोड़ा एडजस्टमेंट करेंगे यहाँ से कि थोड़ा ये टाइट हो जाए, तो ये यहाँ से एडजस्ट करेंगे। वाह परफेक्ट भाई, एकदम सही, इजीली बहुत अच्छे से हो गया ये काम, बहुत ही अच्छे से हुआ। तो यही मतलब ये शेप एकदम अच्छे से स्मूथली इसमें इंस्टॉल हो जाए, अच्छा लगे, इसलिए मैंने गया एक सेकेंड हैंड कैंची खरीद के लेकर आया, उसका पार्ट खरीद के मैं यहाँ पे वेल्डिंग मारा, और ज़्यादा भी डिस्टेंस नहीं लिया, इतना डिस्टेंस लिया है। अब मैंने पट्टी से नापा नहीं है, मैं आपको नाप के कल के ब्लॉग में देखूँगा, मुझे अर्जेंट काम आ गया, मुझे काम के लिए बाहर जाना है। सो ये देखिए यहाँ पे जॉइन किया है, देन यहाँ पे जॉइन किया है, तो ये सा कितना बड़ा आ गया, कितना बाहर हो गया है, तो इजीली हो गया, बहुत कम टाइम में। हमारे इंजीनियर साहब ने अपना दिमाग लगा बहुत अच्छे से काम कर दिया ये। और यहाँ से भी हाइट देखिए, काफ़ी ज़्यादा हाइट इंक्रीज़ हो गया है, इसका लुक जो है थोड़ा सा डैशिंग लगने लगा है। ये काम यहाँ पे हो गया, थोड़ा सा पैर भी यहाँ पे जल गया मेरा, यहाँ पे जल गया, इसका सलीजा कुछ तो करना है, यहाँ पे काला काला हो रहा है। और आवाज़ मुझे थोड़ा और स्मूथ करना है कि मैं इसको इजीली मतलब मार्केट एरिया में भी चला सकूँ। और इंजन भी काफ़ी यहाँ पे सब ऑयल वॉयल लीकेज होने लगा है, तो इसका भी ठीक करना है, वॉशिंग कराना है। चलो अभी जाते हैं काम करने। चलो भाई, यहाँ पे एक्सपेरिमेंट अच्छा हो गया। अब जो एक तकलीफ़ है कि चेन पॉकेट बहुत ज़्यादा लूज़ हो गया चेन, तो वो मैं उसका कुछ जल्दी करने वाला हूँ। और जो वेल्डिंग मारा है पूरे कैंची को, स्विंगम को, वो खोल के वापस पेंटिंग में जाएगा, ब्रांड न्यू, कुछ अलग, ब्लैक कलर नहीं कुछ अलग कलर में करा के लेके आऊँगा, जिससे वो गाड़ी में हाईलाइट्स होएगा। तो ऐसा करने वाला हूँ मैं। तो अभी जस्ट आज पूरा दिन उसको ही ठीक करने में चले गया, फिर भी हमारे इंजीनियर साहब ने एक दिन में काफ़ी अच्छा काम करके दिया, सो उनके लिए ज़ोरदार ताली। और किन लोगों ने कल MS के भाई का व्लॉग देखा था, वो हाजी अली वाला सीन, तो वैसे हमारे साथ अष्टविनायक में भी एक जगह हुआ था, जिसकी वजह से हमारा मूड ऑफ हो गया था। पर क्या करें, वो भी अपनी जगह पे सही है, हम भी अपनी जगह पे सही है, कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी गलती हो जाती है जो पता नहीं चलता है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है उसको पूरा खोल के पेंटिंग में देने के लिए देखेंगे। एक दिन में पेंटिंग हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो एक दिन में पेंटिंग करा के लेंगे। उसके बाद गाड़ी का सोच रहा हूँ आगे का हेडलाइट सेम इमरान भाई जैसे जो कैफे रेसर में हेड दिया है वैसा बनाने की। इमरान भाई थोड़े बिजी चल रहे, जाते हैं उनके पास और बिजी कर देते अपना सामान दे के, मतलब अपना गाड़ी दे के, और गाड़ी को कैफे रेस को एक फाइनल लुक करते। बहुत लोग कुछ बोल रहे कि मेरे पास गाड़ी का पेपर नहीं है, गाड़ी को RTO कराओ, वो कराओ। भाई छोड़ो यार, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। और बस एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट था जो मुझे अच्छा लगा। सो इस ब्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा कि भाई कैसा लगा आपको, बताइए कैसा लगा। और बस 9 दिन है। सो बाय।